इट्स वेरी सिंपल। नेक्स्ट आता है इलेक्ट्रिक केटल। इलेक्ट्रिक केटल, अब देखिए अभी विंटर्स है, बार बार हम किचन या स्टोव को हम नहीं जलाएंगे ये पानी गर्म करने के लिए। हम फ्रेंच में क्या कहेंगे, बो यू आर इलेक्ट्रिक, बो यू आर इलेक्ट्रिक। इलेक्ट्रिक केटल इन फ्रेंच इज बो यू आर इलेक्ट्रिक, वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आता है हमारा डिश वॉशर। डिश वॉशर ये इंडिया में अभी इतना ट्रेंड में नहीं है, बट फॉरेन कंट्रीज में पीपल यूज टू हैव दिस, दिस इज देयर बेसिक नीड, डिश वॉशर। वहाँ पे हाउस हेल्प्स वगैरह नहीं होते, तो दे हैव टू डू देयर थिंग्स देमसेल्फ। तो डिश वॉशर बर्तन धोने की मशीन होती है, उसको हम फ्रेंच में क्या बोलेंगे, ला वेसेल। ला वेसेल, वेसेल इज बर्तन इन फ्रेंच।